डायनासोर और बंदर की अनोखी दोस्ती बहुत समय पहले की बात है। एक घना और रहस्यमयी जंगल था। उसी जंगल में रहता था एक बड़ा लेकिन बहुत दयालु डायनासोर जिसका नाम था डीनो। डीनो बहुत ताकतवर था, लेकिन उसका दिल सोने जैसा था। उसी जंगल में पेड़ों पर उछल कूद करता रहता था एक शरारती और समझदार बंदर जिसका नाम थोमांच बहुत पसंद था और वह हर नई जगह देखना चाहता था। एक दिन जंगल में जोरदार बारिश हुई। नदी में पानी बहुत बढ़ गया। तभी मोनू एक ऊंचे पेड़ पर फंस गया। उसे बहुत डर लग रहा था। तभी उन्होंने उसकी आवाज सुनी। डीनो धीरे धीरे नदी के पास आया और अपनी लंबी पूंछ से मोनू को सुरक्षित नीचे उतार लिया। उस दिन से दोनों अच्छे दोस्त बनने में खबर फैली कि सोने जैसे चमकते पहाड़ के पीछे वाली घाटी में उगे हैं। मोनू रोमांच के लिए तैयार था और डीनो उसकी रक्षा के लिए। रास्ते में उन्हें हरी खाई, फिसलते पत्थर और तेज हवाओं का सामना करना पड़ा। मोनू अपनी फुर्ती से रास्ता दिखाता और डीनो अपनी ताकत से बाधाएं हटाता। आखिरकार दोनों चमकते फलों तक पहुंचे, लेकिन उन्होंने सारे फल अपने लिए नहीं रखे। वे फल जंगल के सभी जानवरों में बांट दिए। सारा जंगल खुश हो गया। सभी ने सीखा कि सच्ची दोस्ती, समझदारी और मिलकर काम करने से हर मुश्किल आसान हो जाती है। कहानी से सीख: ताकत और बुद्धि जब साथ हों तो कोई भी एडवेंचर मुश्किल नहीं होता।